नमस्कार दोस्तों, आज मैं लाई हूँ अदरक की होममेड रेसिपी। यहाँ पर लगभग 50 ग्राम दोस्तों मैंने अदरक लिया है। यहाँ खांसी की थोड़ी सी रेसिपी बनाने जा रही हूँ। खांसी बहुत आ रही है, इस समय मेरी तबीयत ठीक नहीं है। इसको मैंने छील लिया, धुल लिया है और कद्दूकस कर लिया है। आप चाहें तो पीस भी सकते हैं, मिक्सी में पीस लें या ओखली में कूट लें, उसका रस निकाल लें। मगर इस तरह लच्छेदार ज़्यादा अच्छी लगती है। इसको कस लिया है। यह होममेड दवाई है, काफ़ी राहत मिलती है। और वैसे तो चेक करा के दवाई लेना चाहिए। इस समय कोरोना फिर आ गया है, इसलिए सावधानी बरतनी चाहिए। और एक मैंने कटोरी ली है जो भारी है, हल्की नहीं लेना चाहिए। यहाँ पे थोड़ा सा देसी घी डालेंगे। देसी घी में भूनें, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का सा घी डाल लें, जिससे कि और ज़्यादा घी खांसी में नुकसान करता है। इसको मध्यम फ्लेम पर भूंजेंगे, लो टू मीडियम फ्लेम पर। इसको कसी हुई अदरक को डाल दिया, इसको 5 मिनट तक लगभग चलाएंगे। यहीं पर शक्कर डालेंगे। अगर आप शक्कर ना डालना चाहें तो जब पक जाए उसके बाद में शहद डालें, ठंडी हो जाए। गरम पर शहद नहीं डालना चाहिए। दोस्तों, हमारा होममेड अदरक का पाक खांसी की दवाई कैसी लगी है कमेंट करना। थोड़ी देर के लिए राहत मिल जाती है काफ़ी, और इस तरह इसको पाक के खाना चाहिए। कोरोना फिर बढ़ रहा है। सब दोस्तों, मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और जो कमी हो तो कमेंट कीजिए, मैं उसे सुधारने का प्रयास करूँगी। और बातों बातों में देखिए हमारी अदरक भुन गई है। अब यहाँ पर डालते हैं थोड़ा सा पानी, और पानी के बाद शक्कर ऐड करेंगे। पर मैंने 2-3 चम्मच शक्कर डाली है, जो पाउडर वाले दूध में निकलता है। आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। और इसको मिक्स कर देंगे, फ्लेम लो टू मीडियम रहेगी। मैंने यहाँ पर लौंग पाउडर डाल दिया है, और इसको चला के 5 मिनट तक और पकाएंगे। मेरी होममेड खांसी की रेसिपी तैयार है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।